ZS मशीन सांगली आपके लिए लाए हैं कैम्फर पाउडर मिक्सर ग्राइंडर मशीन। कच्चे माल को ग्राइंडिंग मशीन में डाल दें। ये पाउडर को अच्छे से मिक्स करके फाइन क्रश करेगा, जिससे ये पाउडर कापूर बनाने की मशीन में नहीं अटकेगा और कापूर गोली का फिनिशिंग भी अच्छा आएगा। मशीन लेने के लिए हमें ज़रूर कॉल करें। हमारा चैनल लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।